क्या आपने कभी सोचा है कि छींकते समय हमारी आंखें अपने आप क्यों बंद हो जाती हैं? यह एक प्राकृतिक प्रतिवर्त क्रिया है। दरअसल, छींक की गति इतनी तेज होती है कि यह आंखों को नुकसान पहुंचा सकती है। आंखें बंद होना उन्हें धूल और कीटाणुओं से बचाता है। यह शरीर का एक सुरक्षा तंत्र है जो हमारी आंखों को सुरक्षित रखता है। अगली बार जब आप छींकें, तो इस अद्भुत तथ्य को याद रखें